नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने चैनल में। दोस्तों, आशा है प्रभु की कृपा से आप सभी लोग बहुत ही अच्छे से होंगे और रहना भी चाहिए। प्रभु की कृपा सदैव हमारे सभी स्नेहिल मित्रों पर बनी रहे। मित्रों, आज का ये अंक बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है क्योंकि सर्दियों का समय शुरू हो गया है और सर्दियों में बहुत अधिक मात्रा में कफ और खांसी की शिकायत होती है। बड़े बुजुर्गों में भी बहुत ज़्यादा कफ बनने लगता है क्योंकि कफ बहुत बढ़ जाता है। वात पित्त कफ, सर्दियों में कफ सबसे ज़्यादा बढ़ता है, जिससे श्वास संबंधी, खांसी संबंधी ये बहुत सारी बीमारियां हो जाती हैं। तो मित्रों, आज हम आपको बताएंगे स्वानुभूति प्रयोग, जो मेरे द्वारा किया हुआ 100% कामयाब प्रयोग है, जो कफ का एकदम रामबाण उपचार है। मात्र 2 से 3 बार आप प्रयोग करेंगे, आपको 80 से 90% 2 से 3 बार में ही आपको असर दिखेगा कि हाँ, ये नुस्खा, ये प्रयोग बहुत ही कारगर है। आपको करना कुछ नहीं है, बस रात को भोजन के उपरांत आपको ये नुस्खा करना है और प्रातः आप कर सकते हैं। 2 बार करेंगे तो 3 दिन में ही आपका सारा कफ जनित बीमारियां और कफ में बहुत ही राहत मिलेगी। खांसी और कफ दोनों का रामबाण नुस्खा है ये। तो उसके लिए मित्रों आपको हम बताते हैं। उसके लिए आपको लेना होता है, ये देखिए मैंने कटोरी में लिया हुआ है, ये है गुड़। इस तरह के गुड़ के छोटे छोटे 2 टुकड़े ले लीजिए। ये आप लोग देख रहे होंगे, ये गुड़ के छोटे छोटे 2 टुकड़े हैं। और इसके साथ आपको लेना है कि ये अदरक का टुकड़ा, बस इतना सा पर्याप्त है। ये इतना छोटा सा आप देख रहे हैं अदरक है। अदरक को मैंने छीला हुआ है, चाकू से छील दिया है, उसके ऊपर छिकला होता है, साफ करके छील दिया है। तो ऐसा आपको दिख रहा है, ये अदरक है। बस सिंपली इसको आपको अदरक खाना है, उसके बाद गुड़ खाना है, अच्छे से चबा चबा के खा लेना है। उसके बाद मित्रों, ये आपको क्रिया करनी है भोजन के बाद। जब आप सब कुछ खाने पीने के बाद फ्री हो जाएं, तो लेटने के पहले, सोने के पहले इसको आपको चबा चबा कर खाना है। उसके बाद गुड़ खाना है, क्योंकि थोड़ा सा अदरक तीखा होता है, कड़वा होता है। अदरक खाने के बाद आपको गुड़ खाना है। गुड़ खाने के बाद मित्रों याद रखना, आपको ऐसे नहीं सोना है, आपको कुल्ला अच्छे से, मिडिल फिंगर से आपको अच्छे से कुल्ला करना है। दांतों को पूर्णतया अच्छी तरह साफ करके आपको बगैर पानी पिए कुल्ला करना है मित्रों। पानी नहीं पीना है, आपको सो जाना है। ये क्रिया आप रात को करेंगे, उसके बाद सुबह भोजन के उपरांत आप इसको फिर करेंगे। ये क्रिया सिर्फ आप 3 दिन करिए, आपका कफ 100%, आपका कफ बनना, खांसी आना, ये सब बहुत सर्दियों में समस्या होती है मित्रों, खास करके बड़े बुजुर्गों को। तो ये रामबाण औषधि जो आपके किचन में है, आपके घर में है, इसका प्रयोग करिए। प्रभु की इच्छा से 100% आपको लाभ मिलेगा मित्रों। बहुत ही अचूक नुस्खा है, एक बार अवश्य आजमाएं इसको मित्रों। जो हमारे नए मित्र हैं, वीडियो देख रहे हैं, वीडियो पसंद आए तो वीडियो लाइक करिएगा और हमारे साथ लगातार स्वानुभूत प्रयोग और तरह तरह की नई जानकारियाँ के साथ बने रहने के लिए और नए नए वीडियो प्राप्त करने के लिए, ज्ञानवर्धक वीडियो प्राप्त करने के लिए हमें सब्सक्राइब जरूर करें। नीचे सब्सक्राइब बटन दबाइए, उसके बाद बेल आइकन भी प्रेस करिए। तो मिलते हैं दोस्तों एक नए ज्ञानवर्धक वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।